अच्छा, इंसान को छींक आती है ना तो उसके 2 सेकंड 5 सेकंड बाद नॉर्मल नहीं होता वो। छींक मारता है ना उसके बाद ऐसे करता रहता है। कभी ना किसी डॉग होते हैं ना जो पेट्स, उनको छींकते देखना। कभी लैब है ना मेरे पास, वो बड़ा प्यारा है। वो छींकता है तो सडनली कुछ ऐसे अचानक हरकत हो जाए ना, जैसे छींक रहा है, तो इतना टाइम नहीं लेते वो, चलते भागते भागते करता वो। उबासी भी लेते, पता है आपको। मैं ऐसे दिल करा, आप इतनी प्यारी लगती हो तो थोड़ा घर वाला संबंध है तो ऐसे शेयर कर रहा हूँ। कभी आदमी उबासी लेता है ना, पूरी उबासी लेके उसका मुंह बंद होकर फिर 2-3 सेकंड लगते हैं। कुत्ता उबासी ले रहा है ना कभी, और बीच में कुछ से कुछ दिख जाए मुझे बड़ा क्यूट लगते हैं कुत्ते।